कोट फतेह खान मलक हुसैन खान जिला रावलपिंडी वेलकम किया तो जिंदाबाद शेख तालिया जिला इस्लामाबाद मलक माजिद की तरफा मलक फवाद की तरफा डॉक्टर मोहन साहब की तरफा अच्छा प्रोग्राम अच्छा जश्न कराते कैचल खान अच्छा प्रोग्राम अच्छा जश्न कराते जिंदाबाद की डॉक्टर जोड़ जिला इस्लामाबाद पत्ता जराना मलक माजिद मलक फवाद रामकोट फतेह खान वेलकम किया तो जिंदाबाद मलक हुसैन खान रावलपिंडी वेलकम मियां तो जिंदाबाद शेख तालिया जिला रावलपिंडी वेलकम किया तो जिंदाबाद वेलकम किया तो जिंदाबाद मलक माजिद मलक फवाद कोट फतेह खान जिंदाबाद जी मलक हुसैन साहब जिला रावलपिंडी वेलकम जी आया तो जिंदाबाद जी मलक माजिद साहब मलक खान नबी साहब वेलकम जी आया माशाल्लाह तेरी क्या बात है। जी शुरू कर गया दान आया जी माशाल्लाह जी अच्छा जनवार खूबसूरत जनवार माशाल्लाह माशाल्लाह जी जिंदाबाद। एक मिनट बेटा लाला जुनेद साहब माशाल्लाह जी नाम डीएसपी माशाल्लाह जी अच्छा जनवार क्या बात है जी बेटा माशाल्लाह डीएसपी जी आपका जरूर साथ में हमें दान तोहफा दिए इंशाअल्लाह ताला अगले साल उसका जोड़ करवाएंगे डीएसपी
ये 2026 जनवारे अल्लाह खीरा में माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत और इंशाल्लाह साल फिर गया तो क्या हो रहा डीएसपी बेटा पीछे हो जाना यार नाम आ गया जी बैंक बॉस आया डीएसपी क्या बात है माशाल्लाह माशाल्लाह
वो ना मैं खेलने ही वाला शेर दिल ना मैं खेलने ही जुतियां भी रहे तरसी दान शेर दिल आ गया जी फर्क बल्ला बल्ला बहुत पीछे है ना रमजान आगे जाए तो आगे खतरा है शेर दिल ले लिया है जी एसटी कैटल फार्म में अब्दुल्ला साहब ले लिए ओए जियो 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 अब्दुल्ला शेर दिल कलेक्शन 2025 जी ले लिया अब्दुल्ला साहब ने जी माशाल्लाह रावलपिंडी कलेक्शन 2026 है जी ओ भाई चले